अगले मुसाइन गुजराती मीडियम क्लास 9 के तालिब इल्म अजीजम जुनेद इस्माइल खासदार, जुनेद इस्माइल खासदार को मैं दावत दे रहा हूँ तरतीलन कुरान करीम की तिलावत फरमाने के लिए तशरीफ लाएं। जुनेद इस्माइल खासदार। فإنما عليك البلاغ.
مشاہین کو دعوت دینے سے پہلے آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ یہ جو عزیز طلبا قرآن کریم تدبیراً برتیلاً ہمارے سامنے پیش فرما رہے ہیں, ہم اپنے ذہنوں میں اس بات کو مستحضر رکھیں کہ اس وقت ان کے سامنے اسکول گجراتی اور انگلش میڈیم اسکول ہی کا نظارہ ہے. ایسے ماحول کے اندر یہ قرآن کریم کے ساتھ انہوں نے یہ محنت کی ہے, یہ ہم یہی سمجھے اس وقت کہ یہ مکتب ہی کے طالب علم ہیں جو مسابقت القرآن میں حصہ لے رہے ہیں. اگلے مساہین گجراتی میڈیم کلاس 6 کے طالب علم ہیں ثاقب محمد حسین ورام. ثاقب محمد حسین ورام تدویراً تلاوت کلام پاک پیش فرمائیں گے. ثاقب محمد حسین, یہ آنے والے اس بچے کی حیثیت ہی کیا ہے کہ یہ قرآن کریم کو تدویراً مجمع عام کے سامنے پیش کرے. یہ تو بات کرنے سے بھی ایسے بچے گھبراتے ہیں, الحمدللہ یہ قرآن کریم کو ہمارے سامنے تدویراً تلاوت کلام پیش فرمائیں. کتاب قرآن کریم کی تلاوت سماعت فرما رہے تھے, اب ہم تشنگی کی شدت کو دوبالا کرنے کے لیے ہمارے جامعہ کی چہار دیواری میں دا سن شائن انگلش میڈیم اسکول کامرس 11ویں کلاس تک چل رہی ہے, اسی کے ساتھ ساتھ زکریا پرائمری اسکول 9 کلاس تک چل رہی ہے. اگلا پروگرام انگلش میں تقریر پیش کرنے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں دا سن شائن انگلش میڈیم اسکول کے اسٹوڈنٹ 8ویں کلاس کے طالب علم محمد سطرین مشتاق کو آئیں اور انگریزی میں قرآن کریم کے فضائل پر تقریر پیش فرمائیں. سطرین مشتاق انگریزی زبان میں فضائل قرآن کریم پر تقریر پیش کریں گے. Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ مارننگ آنریبل اور چیف گیسٹ اور ٹرسٹی ریسپیکٹڈ اور اسکول پرنسپل سر آل پیرنٹس اینڈ آل اوور ڈیئر فرینڈس. ٹوڈے آئی ایم ہیئر ٹو ٹیل اباؤٹ سم امپورٹنٹ پوائنٹس آن اور اسلامک بک قرآن ا سورس آف گائیڈنس. دا قرآن واز ریولڈ ان عربک ٹو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیس بی اپون ہم اوور ا پیریڈ آف 23 ایئرس. It is composed in a style so unique. It cannot be deemed either poetry or prose, but somehow a mixture of both. The Quran was inimitable. It cannot be simulated or copied, and bore all mighty challenges mankind to pursue such an endeavor. If he thinks he can, or do they say he forfeit? Say, bring thy chapter like unto it and call to it anyone. You can, besides God. If it be you speak the truth, the Quran language is indeed sublime. Its recitation moving. As one non-Muslim scholar noted that it was like a cadence of my heartbeat. Due to its unique style of language, the Quran is not only for highly readable, but also easy to remember. This letter aspect has played an important role, but not only the Quran's preservation, but also in the spiritual life of Muslims. God Himself declares, and we have indeed made the Quran easy to remember and to understand. That is there anyone that will receive admonition? One of the most important characteristics of the Quran that it remains today the only holy book which has never changed. It has remained any and all adulterations. Sir William Moir noted that there is probably in the world no other book which has remained 14 centuries with so pure a text. The Quran was written down during the lifetime and under the supervision of the Prophet, who himself was illiterate, and it was canonized shortly after his death by rigorous method, which scrutinized both written and oral traditions. Thus, its authenticity is its preservation is seen in the fulfillment of God's promise. We have, without doubt, sent down the message, and we will assuredly guard it from corruption. The Quran is a book which provides the human being the spiritual and intellectual nourishment he or she craves. Its major themes include the oneness of God, the purpose of human existence, faith and God consciousness, the hereafter and its significance. The Quran
in this path of human understanding, the Quran, one of the most exciting fields in recent years, that destroys the of the significant amount of scientific information in the Quran. Of scientific information of the in the Quran, including the event of Big Bang, embryological data, and other information concerning astronomy, biology, etc. There is not a single statement that has not been borne by modern discovery. In short, the Quran is the fulfillment in the heart, in the soul, and in the mind. Perhaps the best description of the Quran was given by Ali, the cousin of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, who expounded upon it as the book of God. Thank you and have a joyful day. Assalamu alaikum. ये इंग्लिश मीडियम स्कूल के स्टूडेंट थे। मोहतरम हज़रात, हमारे बच्चों के हौसला अफजाई करने के लिए जो मजमू इनाम आपकी तरफ से मौसूल हो रहे हैं, मिल रहे हैं, उसको रिमाइंड करना, दोबारा आपके सामने पेश करना मुश्किल हो रहा है, इसलिए कि नए से नए इनाम आ रहे हैं। तकरीबन 12-13 हज़ार रुपये मजीद नए मौसूल हुए हैं, उन्हीं को आपके सामने पेश कर रहा हूँ। 500 रुपये सलीम भाई ताज कोडिनार वाले की तरफ से, 500 रुपये एक मुस्लिम भाई की तरफ से, 200 रुपये हाजी हनीफ भाई पटेल पटेल मंडप सर्विस की तरफ से, 1100 रुपये गुलाम हाजी मोहम्मद कालिया की तरफ से, 100 रुपये शौकत मूसा बिल्ली की तरफ से, 1000 रुपये हारून भाई पढ़ाया जमजम फाइबर वाले की तरफ से, 500 रुपये हुसैन भाई दाऊद भाई दिल्ली सरकारी हॉस्पिटल वाले की तरफ से, 500 रुपये इब्राहिम अहमद भाई दिल्ली की तरफ से, 500 रुपये इस्माइल मूसा हजारिया की तरफ से, 500 रुपये अहमद हाजी कासम कालवा की तरफ से, 500 रुपये हसन हाजी कासम कालवा की तरफ से, 500 रुपये मूसा हाजी कासम कालवा की तरफ से, 500 रुपये इब्राहिम मोहम्मद बेरा की तरफ से, 500 रुपये हारून भाई अल्लाह रखा भाई गिरनारी की तरफ से, 200 रुपये हाजी अहमद वराम साहेब की तरफ से, 1000 रुपये हाजी अब्दुल वाहिद अब्दुल गनी बर्मा वाले जूनागढ़ वाले की तरफ से, 200 रुपये मूसा भाई यूसुफ भाई कोटल की तरफ से, 100 रुपये मौलाना इस्माइल साहब पम की तरफ से, और 1000 रुपये रॉयल सोफा शोरूम वाले की तरफ से। जज़ाकअल्लाह अहसन जज़ा। अल्लाह ताला तमाम देने वाले और हदिया करने वाले बच्चों की हौसला अफजाई करने वाले को दुनिया आखिरत में बेहतर से बेहतर बदला नसीब फरमाए। अब मुसाबकतुल कुरान करीम के अंदर अगले मुसाहिब इंग्लिश मीडियम क्लास के 8वीं के तालिब इल्म है, अजीजम 5वीं के तालिब इल्म है, अजीजम अब्दुल कादिर मुफ्ती फारूक महिदा, इंग्लिश मीडियम क्लास 5 के तालिब इल्म अजीजम अब्दुल कादिर मुफ्ती फारूक साहब महिदा तदरीरन तिलावत कलाम पेश करेंगे। Oh!
नादरा खान है, कुरान करीम को देख कर पढ़ रहा है। नादरा का ये तालिब इल्म है, इंग्लिश मीडियम पांचवीं क्लास का ये बच्चा है। अल्लाह ताला खुद तरक्की से माना माल फरमाए। अगले मुसाहिम ना दर्जा हिफ्ज के तालिब इल्म है, सुफियान हाजी यूसुफ पढ़ाया, सुफियान हाजी यूसुफ पढ़ाया, तदवीर तिलावत कलाम पाक पेश फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء، إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. हमारे जामिया में तन मन धन से जिनकी कुर्बानियां लग रही है, अपना कीमती वक्त यहां खुलूस के साथ रजा इलाही के लिए लगा रहे हैं। जैसे हमारे मोहतरम यूसुफ भाई पढ़ाया और उनके छोटे भाई हाफिज साहब, ये दोनों जो मस्जिद और इसकी शक्ल सूरत हमें नजर आ रही है, हर कदम और हर मोड़ पर सुबह बुलाए तब भी, रात में कहें तब भी, जहां इदारे की जो भी जरूरत हो बेदरे तशरीफ लाते हैं और कदम कदम पर मशवरों से हमें नवाजते हैं। और इनकी नजर ये होती है कि उम्मत का मेहनत पसीने का ये एक एक पैसा जाया न होने पाए। जो काम 10 रुपए में होता है वो बड़ी मेहनत से कारीगरों को समझाकर नुकसान न हो 5 रुपए 7 रुपए में करवा करके उम्मत का मेहनत पसीने का जो पैसा है वो बर महल बर जगह वो लगाते हैं। ये हमारे यूसुफ भाई, इनके साहिबजादे हमारे जामिया के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं। अगले मुसाहिम नाजरा के तालीब इल्म है, इंग्लिश मीडियम क्लास 7 के अंदर पढ़ रहे हैं, अजीजम हारिस अहमद कोलार, नाजरा के तालीब इल्म इंग्लिश मीडियम क्लास 7 के तालीब इल्म है हारिस अहमद कोलार। दावत दे रहा हूं तदवीरन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाएं। Yeah.
मीडियम साइन है, नागरा पढ़ने वाले गुजराती मीडियम क्लास चार के तालिबे अजीजम सलाहुद्दीन शब्बीर मीर, सलाहुद्दीन शब्बीर मीर, ये वो तालिबे इल्म है कि जब जामिया में वो उनको उनके वाली लेकर आए थे, बल्कि इनके आबाओ अजदाद का पेशा ही गाना बजाना है। अगर इनकी इब्तदाई हालत जो थी, ये महसूस हो रहा था कि ये क्या पढ़ेंगे, लेकिन अल्लाह जिनको नवाजना चाहता है अल्लाह के यहाँ देर नहीं होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों भाई इस वक्त कुरान करीम अपने बेहतरीन अंदाज में पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। मीर खानदान से हैं, जो बेकवर्ड और पसमानदा खानदान कहा जाता है, तो ये कुरान करीम को तरतीलन हमारे सामने पेश फरमाएंगे। सलामुद्दीन
थे और कहा अपने लाल को अल्लाह के कलाम के लिए इन्होंने वक्फ कर दिया। काबिले मुबारकबाद हैं इनके वालिदैन। अगर तवज्जो न होती, अल्लाह का फजल और करम शामिल हाल न होता, तो ये मासूम बच्चे भी उसी दुनिया में मस्त होते जो वालिदैन का मशगला था गाना बजाना। अल्लाह ताला खूब खूब इनको तरक्की से मालामाल फरमाए। अगले मुसाहिब नाजराफा है, इंग्लिश मीडियम क्लास 7 के तालिब इल्म है, अजीजम दाऊद मोहम्मद हुसैन कुलारा तशरीफ लाए और तस्वीर तिलावत कलाम पाक पेश फरमाएं। इंग्लिश मीडियम क्लास 7 के तालिब इल्म अजीजम दाऊद मोहम्मद हुसैन। और 200 रुपये हाफिज मोहम्मद हुसैन बजाया सुफियान को और एक मुस्लिम भाई की तरफ से
सलाहुद्दीन जिन्होंने कुरान पढ़ा था 100 रुपये और इस्माइल भाई चिराग फाइबर वाले की तरफ से सलाहुद्दीन मीर को 500 रुपये वो अपना इनाम इंशाल्लाह बाद में ले लेंगे। अब कुरान करीम के मुताबिक नजम पेश करने के लिए गुजराती मीडियम स्कूल के तालिब इल्म सलाहुद्दीन शकीर मीर फुरकान सलीम शेख और समीर शकीर मीर तशरीफ लाए और हमारे सामने नात नजम पेश फरमाए कुरान करीम के मुताबिक। जज़ाकल्लाह। Yeah.
माशाल्लाह मोहतरम हजरात मोहतरमा एक दरख्वास्त आपसे ये है कि हमारे साथियों ने आपके लिए खाने का इंतजाम किया है, बगैर खाना तनावल फरमाए तशरीफ न ले जाएं। आपके लिए इंतजाम किया है इन साथियों ने, तो आप खाना खाकर ही तशरीफ ले जाएं। और एक और जरूरी ऐलान ये है कि हमारे इलाके का सबसे पुराना इदारा और तमाम ही तकरीबन फारिगीन इस इलाके के इस इदारे से वाबस्ता हैं, इससे मेरी मुराद जामिया इस्लामिया दारुल हसनिया मांगोल, इनकी तरफ से यह ऐलान मौसूल हुआ है कि हजरत वाला जो हमारे दरमियान तशरीफ फरमाए हैं, उनका अगला प्रोग्राम जोहर की नमाज के बाद जामिया दारुल हसनिया के अंदर रखा गया है। आपसे मुअद्दबाना शिरकत की दरख्वास्त की गई है। उसके बाद हजरत वाला का हमारे इलाके के अंदर आखिरी प्रोग्राम जामिया की शहर की जामे मस्जिद शाही जामे मस्जिद के अंदर जामिया तालीमुद्दीन सिडोकर की तरफ से कंपटीशन मुसाबका है कुरान करीम और दिगर उनवानात पर एक कंपटीशन है। आज ईशा की नमाज के बाद मुत्तसिलन फौरन नमाज के बाद फारिग होकर के प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। जामिया की तरफ से भी आपको पुरखलूस शिरकत की दावत पेश की गई है, उसमें भी आप शिरकत फरमाएं। और इनफिरादी इनाम जो हमारे साथी हजरात दे रहे हैं, उनसे बहुत अदब के साथ गुजारिश है कि भाई इतना वक्त नहीं है, आप इनफिरादी इनाम उन्हीं को पहुंचा दें जो हमें मौसूल हुए हैं। उनका मैं ऐलान कर देता हूं, इदरीस मूसा जेठवा की तरफ से अब्दुल कादिर मोहम्मद फारूक महीना को 500 रुपये, इदरीस मूसा जेठवा की तरफ से अब्दुल कादिर मोहम्मद फारूक महीना को 500 रुपये। उसके अलावा एक मुस्लिम भाई की तरफ से सलामुद्दीन मीर को 100 रुपये, इस्माइल भाई चिराग फाइबर वाले की तरफ से सलामुद्दीन मीर को 500 रुपये और अब्दुल भाई कुलारा की तरफ से, ये मीर के दोनों बच्चे हैं, दोनों भाई हैं समीर और सलामुद्दीन, अब्दुल भाई कुलारा की तरफ से दोनों को 500 यानी कुल 1000 रुपये मिले हैं। इसी तरह 500 रुपये अनिल भाई कापा जिन्होंने नजम पढ़ी, इन बच्चों ने उनकी तरफ से अनिल भाई की तरफ से 500 रुपये नजम पढ़ने वाले तीनों बच्चों को, 500 रुपये इलियास भाई जेठवा की तरफ से महिदा अब्दुल कादिर मोहम्मद फारूक को और 100 रुपये जुबेर भाई डेरा की तरफ से ये नजम पढ़ने वाले बच्चों को। आपसे गुजारिश है भाई इनकी दादी इनाम न बुढ़वाए। जजाकल्लाह। अगला प्रोग्राम क्लास 7 के तालिबिल अजीजम सुलेमान हनीफ पढ़ाया, गुजराती मीडियम क्लास 7 के तालिबिल अजीजम सुलेमान हनीफ पढ़ाया, तदवीरन तिलावत कलाम पेश करेंगे। आधे से ज्यादा मंजिल अल्हम्दुलिल्लाह हम पार कर चुके हैं, चंद ही अब बच्चे बाकी बचे हैं और उस दरमियान में अल्हम्दुलिल्लाह हजरत वाला से भी हम दरख्वास्त करेंगे और हमारे यहाँ मशहूर कुर्रा तशरीफ फरमा है, वो भी कुरान करीम की तिलावत से इंशाल्लाह हमें महजूज करेंगे। आपसे गुजारिश है शुरू से जिस तरह आप हमारा साथ दे रहे हैं इत्मीनान से सुकून वक़ार से, उम्मीद आपसे ये करते हैं आखिर तक आप हमारा साथ देंगे। जज़ाकल्लाह।
का नया इनाम मजमूरी तौर पर इन तलबा अजीज के लिए मौसूल हुआ है। 500 रुपये हाजी दाऊद भाई शुरा, 200 रुपये अब्दुल रज्जाक आदम कुलारा, 1000 रुपये हाजी दाऊद हाजी मूसा बेरा, 1000 रुपये मूसा हाजी कासिम बेरा, 500 रुपये अहमद इस्माइल भाटा अंबर होटल वाले, 1000 रुपये हाजी उमर हाजी दाऊद करूर, 1000 रुपये हनीफ दाऊद भाई भट्टू, 500 रुपये हाफिज हसन बदली वाले, 100 रुपये मोहम्मद उमर बतर, 551 रुपये मोहम्मद हुसैन भाई और 500 रुपये पढ़ाया प्रोविजन स्टोर वाले, 500 रुपये इब्राहिम मोहम्मद कालबा, 200 रुपये मूसा मोहम्मद बतर, 200 रुपये शोएब मोहम्मद मथा, 500 रुपये कामिल फारूक और कौला और 1000 रुपये सुलेमान दाऊद कालिया की तरफ से हमें मिले हैं। अगले मुसाइन को मैं दावत दे रहा हूँ। गुजराती मीडियम क्लास 5 के तालिब इल्म है, गुजराती मीडियम क्लास 5 के तालिब इल्म मुजम्मिल हाफिज हनीफ खादिम, मुजम्मिल हाफिज हनीफ खादिम क्लास 7 के तालिब इल्म अजीजम मुजम्मिल हाफिज हनीफ खादिम तरतीलन कुरान करीम की तिलावत पेश करेंगे। इस तालिब इल्म ने बहुत मेहनत की है, आप इनके कुरान करीम को समाप्त करवाएं। لن تجد لسنتي الله تبديلا.
Masha'Allah.